उत्कल मणि, मणि, उत्कल मणि, कुछ ही दिन पहले की बात है तब हमारे देश में अंग्रेज लोग शासन करते थे पर वे जनता को संतुष्ट नहीं कर पाते थे शासक वर्ग प्रजा के सुख दुख से बेखबर और बेपरवाह रहते थे ସୌଦାମଣି ସଉଦାମିନୀ ମିଶ୍ର କିଛି ଦିନ ପୂର୍ବ ର କଥା ଅଟେ ସେତେବେଳେ ଆମର ଦେଶକୁ ଇଂରେଜମାନେ ଶାସନ କରୁଥିଲେ କିନ୍ତୁ ସେମାନଙ୍କର ଲୋକମାନଙ୍କୁ ସନ୍ତୁଷ୍ଟ କରିପାରୁନଥିଲେ ଶାସକଣ ପ୍ରଜାମାନଙ୍କ ସୁଖ ଦୁଃଖରେ କିଛି ଖବର ରଖୁନଥିଲେ କିମ୍ବା କାହାକୁ ଖାତିର ମଧ୍ୟ କରୁନଥିଲେ ओडिशा के कुछ नवयुवकों ने मिलकर पुरी के पास साक्षी गोपाल में सत्यवादी वन विद्यालय बनाया था इस विद्यालय में ज्ञान प्रदान के साथ साथ चरित्र निर्माण नैतिक शिक्षा देश सेवा पर भी बल दिया जाता था छात्रों को बढ़ी का काम खेती का काम चित्रकला बुनाई आदि सिखाकर उन्हें स्वावलंबी बनाया जाता था सब अपना अपना काम अपने हाथों से खुशी के साथ करते थे वहाँ शिक्षक और छात्र एक साथ रहते थे। बंधु दास उनके मुखिया थे युवक एक पूरी निकटस्थ साखी गोपाड़ सत्यवादी वन विद्यालय गढ़ विद्यालय ज्ञान प्रदान करने सहित चरित्र निर्माण नैतिक शिक्षा देश सेवा गुरुत्व दिया जा छात्र को बढ़े काम क्षत काम चित्रकला बुनी बाई इत्यादि शिक्षा दिया जाउतिला समान को आत्मनिर्भरशील करा जाउतिला समस्तै निज निजरा काम निज हातरे खुशी सहित करूतिले सेठारे शिक्षक ओ छात्र छात्रि छात्र एकत्र रहउतिले गोपाबंधु दास समानंकर मुखिया थी। एक दिन की बात है काले काले मेघ घुमड़ने लगे रात भर झमाझम पानी बरसता रहा रात के दो बजे के करीब किसी की सिस्कने की आवाज सुनाई पड़ी सब जग गए वे शिक्षकों के कमरे के पास पहुंचे देखा कि स्वयं गोप बंधु रो रहे हैं उन्होंने कहा देखो रात भर पानी बरसा है नीचे वाले इलाकों में पानी भर गया होगा नदियों में बाढ़ आ गई होगी लोगों के घर बार खेत क्यारिया तहसनहस हो गई होगी सरकार उनकी सहायता ता नहीं करता चला हम लोग गांव गांव में जाएं और लोगों को मदद पहुंचाएं। गोप बंधु का हृदय कितना कोमल था यह उसकी एक मिसाल है दिनक कथा कड़ा कड़ा मेघ गर्जा को लगे रात सारा झरझर पा बरसा को लगे राति दुईटा पखापाखी କାହାର କାନ୍ଦଣା ଶବ୍ଦ ଶୁଣାଗଲା ସମସ୍ତେ ଚେଇ ଉଠିଲେ ସମସ୍ତେ ଶିକ୍ଷକଙ୍କର କୋଠାରୀ ପାଖରେ ଯାଇ ପହଞ୍ଚିଲେ ଦେଖିଲେ ଯେ ନିଜେ ଗୋପବନ୍ଧୁ କାନ୍ଦୁଛନ୍ତି ସେ କହିଲେ ଦେଖ ରାତିସାରା ପାଣି ବରସୁଛି ବରସୁଛି ତଳ ଅଞ୍ଚଳରେ ପାଣି ଭର୍ତ୍ତି ହୋଇଯାଇଥିବ ନଦୀମାନଙ୍କରେ ନଈ ବଢ଼ି ଆସିଥିବ ଲୋକମାନଙ୍କର ଘର ଦ୍ୱାରା କ୍ଷତ ବାଡ଼ ନଷ୍ଟ ଭ୍ରଷ୍ଟ ହୋଇଯାଇଥିବ सरकार सिमाननकू सहाय्य करूनांती चलो आमे समस्ते गां गां को जीवा एवं लोकमानन को सहाय्य करबा गोपबंधंकर हृदय किपरि कोमळा थिला ताहा तंकर एक उदाहरण अटि गोपबंधु दास का जन्म पुरी जिले के सुआंडो गांव में सन 1877 में हुआ और देहांत सन 1928 ई में लगभग 50 साल का छोटा सा जीवन पर यह जीवन पूर्ण रूप से उत्कल के लिए समर्पित था गोप बंधु सर्वदा लोक कल्याण देश प्रेम समर्पित सेवा सत्य और नीति के पक्षधर रहे वे ओडिशा के दुख दर्द आशा अभिलाषाओं को अंग्रेजों के सामने रखने वाले एक निर्भीक नेता थे धर्म पद और नचिकेता उनके आदर्श थे वे भारतीय लोक सेवक मंडल के सदस्य थे वे समाज नामक दैनिक समाचार पत्र के प्रकाशक भी थे वे अनेक पुस्तकों के रचिता थे गोपाबंध दासकर जन्मपुरी जिला रो सुआंड ग्राम रे 1877 मस्या रे होईतिला एवं मृत्यु 1928 मस्या रे होईतिला प्राय 50 वर्ष रो अल्पकाल रो जीवन किंतु गोपाबंधु सबबळे लोककल्याण देशप्रेम समर्पित सेवा सत्य अहिंसा नीतीर से ओडिशार दुख दुर्दशा आशा को इंग्रज मस्थापित करप्त एक निर्भीक नेता धर्मपद एवं नचिका तंकर आदर्श थिले से भारतीय लोक सेवा मंडल सदस्य थे समाज नामक दैनिक समाचार पत्र प्रकाशक मध्य थे वे सर्वदा कहते थे मानव जीवन की कसौटी तो उसके कर्म है देश के लिए बलिदान देने से जीवन सार्थक होता है वे बड़े स्वतंत्रता संग्रामी थे कहते थे स्वराज के पथ पर जितने गड्ढे हैं वे सब मेरे अस्थिमास से पट जाएं मेरे देश वासी मेरी पीठ पर चलकर प्रगति करें गोप बंधु उत्कल के जनवरी से जनवरी के प्रिय नेता थे हर उत्कलीय के हृदय के मणि थे वे सचमुच उत्कल मणि हैं सौदामिनी मिश्र सब बेड़े कहूले मनुष्य जीवन कसटी पथर तारा कर्म अटे बलिदान बलिदानले जीवन सर्थ से विशिष्ट स्वाधीनता संग्रामीले कि स्वराज पथरी जत खाल गाड मोर मो अस्थिमा पुरी जाऊ मोर देशवासी म पिठी चाहिँ चाहिँ उन्नतिक गोपन्धु उत्कल प्रति व्यक्तिको रिया नेता थीले प्रत्येक उत्कल्यंकर से हृदय रे मणि थीले से प्रकृति रे उत्कलम शिक्षक के लिए शिक्षक बाढ़ और सुनामी के समय होने वाले नुकसान की ओर छात्रों का ध्यान आकर्षित करके इस समय उनकी सहायता करने की भावना जगाएंगे शिक्षक सत्यवादी वन विद्यालय और आज के विद्यालयों के पाठ्यक्रम की तुलना करके छात्रों के मन में हाथ के काम के प्रति रुचि बढ़ाएंगे